નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું ધોરણ સાત અને વિષય હિન્દીના પ્રથમ સત્રના પેલા ચેપ્ટરની વાત કરીશું ચિત્ર કે સંઘ સંઘના સંપૂર્ણ અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન મેળવીશું એ પહેલાં ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો મિત્રો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરી તમારા મિત્રો સુધી આ વિડીયોને શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલને સબ્સ્ક્રાઈબ કરવા માટે લાલ બટન જે આપેલું છે તે દબાવી બાજુમાં આપેલા બે લાઇકનું ઉપર ઓલ નોટિફિકેશન કરી દેવું तो आपने आ चित्रे आप चित्र संपूर्ण अपने का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहले चित्र में कौन कौन सी क्रियाएं हो रही है तो पहले चित्र में निम्नलिखित क्रियाएं हो रही है साइकिल की दुकान वाला साइकिल के टायर में पंप से हवा भर रहा है एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा है गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं एक कुचंडी लेके सब्जी बेचने वाली टोकरी में सब्जियां लेकर उन्हें बेचने जा रही है एक कुत्ता रास्ते में लेटे हुआ है लेकर लेटा हुआ है दुकान के डंडे पर तोता बैठा है सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठ जा रहा है बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रहे हैं। रिक्शे में एक यात्री बैठा है रिक्शे के पीछे दो कारें हैं। सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा है और शायद ग्राहक राह दिख रहा था ग्राहक की राह देख रहा था प्रश्न नंबर दो गुब्बारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं तो गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है प्रश्न नंबर तीन ट्यूब में हवा कब और क्यों भरी जाती है तो जब ट्यूब में हवा कम हो जाती है या बिल्कुल नहीं रहती तब उसमें हवा भरी जाती है ट्यूब में हवा भरने से टायर कड़ा ठोस बनता है टायर कड़ा होने पर ही साइकिल ठीक से चलती है प्रश्न नंबर चार चित्र में कुत्ता मुंह लटका क्यों लेट गया है तो चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर लेट गया है क्योंकि वो आराम कर रहा है प्रश्न नंबर पांच कुजड़ीन सब्जी बेचने वाले कहाँ कहाँ जा सकती है तो कुजड़ी सब्जी बेचने वाले अपनी सब्जियां बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है प्रश्न नंबर छ रिक्शे में एक ही यात्री क्यों बैठा है तो रिक्शे में एक ही यात्री बैठा है क्योंकि रिक्शे वाले को दूसरी सवार नहीं मिली हम विद्यार्थी मित्रों आपने ने चित्र नंबर बे आप आधार आप सोल्यूशन मिलवीए चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए टायर फटने पर क्या क्या हुआ तो टायर फटने पर टायर में हवा भरने वाला आदमी गिर पड़ा कुजड़ीन के सिर पर से टोकरी गिर गई और सब्जियां जमीन पर बिखर गई डंडे पर बैठा तोता उड़ने लगा बंधे हुए गुब्बारे छूट कर आहा वहां उड़ने लगे मोची का सामान इधर उधर बिखर गया लेटा हुआ कुत्ता उठ भागने लगा दूसरा प्रश्न है कि टायर के अलावा फटने वाली अन्य चीजों के नाम बताइए तो अन्य चीजों में क्या आ सकता है विद्यार्थी मित्र गुब्बारा फुटबॉल बास्केटबॉल तकिया मून ووकर आदि फट सकते हैं रिक्शे वाला बाइक से क्यों टकराया बाइक वाला गलत ढंग से रास्ता बदल रहा था इसीलिए रिक्शे वाला बाइक से टकराया टायर फटने का प्रभाव किन-किन पर नहीं पड़ा तो टायर फटने का प्रभाव रिक्शा कारों और मकानों पर नहीं पड़ा मोची क्यों रास्ते पर आ गया तो टायर फटने की आवाज से डर कर चर्चा की आप भी ऐसी किसी आंखों देखी घटना के बारे में बताइए तो पिछले साल मैं अपने मौसी के आ गया था एक बार जी अनाज की बोरियों ट्रक से बाजार ले जा रहे थे इस समय में भी उनके साथ ट्रक में बैठा था रास्ता पहाड़ी था अचानक जोर की आवाज हुई और ट्रक एक थोड़ा गया। गया। मैं बुरी तरह डर गया। मौसा जी ने कहा घबराने की कोई बात नहीं है आगे का एक टायर फट गया है शायद कोई नुकीला पत्थर उसके नीचे आ गया है ट्रक का टायर इतनी जोर से फटा था कि जिस रस्सी से बोरिया बांधी थी वो ढीली हो गई थी इसीलिए कुछ बोरियां नीचे सड़क आई थी यदि ट्रक थोड़ा और आगे चलता तो ये बोरियां नीचे गिर जाती इस घटना से नुकसान तो कुछ नहीं हुआ लेकिन उसकी याद आज भी मुझे डरा देती है विद्यार्थी मित्रों हम अपने जीशु स्वाध्याय सोल्यूशन प्रश्न नंबर एक चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए रबर से बनी हुई चीजों के नाम लिखिए तो रबर से बनी हुई चीजों के नाम गेंद तरह तरह के टायर पेंसिल से लिखा हुआ मिटेना का मिटाने के लिए रबर रबर बैंड यादि प्रश्न दूसरा टायर फटने से पहले क्या हो रहा था तो टायर फटने से पहले साइकिल की दुकान वाला टायर में हवा भर रहा था गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा था कुछ सब्जियां बेचने जा रही थी मोची सड़क पर बैठा था और शायद ग्राहक की राह देख रहा था कुत्ता लेटा हुआ था और तोता डंडे पर बैठा हुआ था तीसरा प्रश्न टायर क्यों फटा तो टायर पुराना था इसीलिए हवा अधिक पर जाने से फट गया प्रश्न चौथा टायर फटने के बाद क्या क्या हुआ तो टायर फटने के बाद टायर में हवा भरने वाला आदमी गिर पड़ा कुछ के पर रखी टोकरी से सब्जियां जमीन पर बिखर गई, तोता घबरा कर उड़ने लगा डोरी से बंधे हुए गुब्बारे अलग होकर हवा में उड़ने लगे मोची का सामान इधर उधर बिखर गया लेटा लगा निम्नलिखित परिच्छेद को बढ़कर उसका सुलेखन कीजिए तो सूर्य अस्त होने से पहले ही वह गुरुजी के घर जा पहुंचा उसने गुरुजी के चरण छूकर प्रणाम किया उसके साथियों को जब पता चला कि वो फिर वापस आ गया है तब वे तरह तरह की बातें बनाने लगे गुरु जी उसे देखते ही बोले बेटा व्रतराज, तुम घर क्यों नहीं गए तुम घर नहीं गए क्यों वो नम्रता पूर्वक बोला गया था गुरु जी पर आधे रास्ते से लौट आया अब मेरी आंखें खुल गई हैं, मैंने निश्चय किया है कि मैं पूरी लगन और परिश्रम से पढ़ूंगा आज से आपको कभी कुछ कहने का अवसर नहीं दूंगा विद्यार्थी मित्रों तमारे पण भणवानी अंदर आवी लगन थी परिश्रम करीने ज भणवानो छे जेनाथी तमे जीवन नी अंदर खूब आगळ वधी शको चित्र को देखकर दोनों में क्या क्या अंतर है ढूंढ कर बताइए तो विद्यार्थी मित्रों हवे सौथी पहला तमे अहीं जोशो तो जे सूर्य है તેના જે કિરણો છે તે આપણને અહીં અલગ જોવા મળી રહ્યા છે ત્યાર પછી જે આ પક્ષી છે એ પક્ષી પણ અહીં આપણને અલગ જોવા મળી રહ્યું છે જે હંસની ચાંચ છે એની અંદર પણ આપણને તફાવત જે છે જણાઈ રહ્યો છે વિદ્યાર્થી મિત્રો જે માછલી છે એ અહીં ઉલટ સુલટ છે તો અહીં બંને એક બાજુમાં છે તો એ પણ આપણને અલગ જણાઈ રહ્યો છે ત્યાર પછી વિદ્યાર્થી મિત્રો આગળ જોઈએ તો અહીં જે આપણને

એ શોધી શકીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં બેઠેલી ચકલી છે તેની પાછળ પૂંછ નથી અને અહીં છે તો આ પ્રકારના હજી કોઈ તફાવત એટલે કે અંતર જોવાનું બાકી રહી ગયું હોય તો ખાસ તમારે કોમેન્ટ કરવાની રહેશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આગળના ચેપ્ટરનું સોલ્યુશન મેળવવા માટે અહીં આપેલી એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરીને આપણે વધુ આગળના ચેપ્ટરનું સોલ્યુશન મેળવી શકીએ